हेलो दोस्तों, बहुत से लोग बिल्ली को शेर की मौसी कहते हैं, लेकिन ऐसा क्यों कहा जाता है कि आपको पता है? अगर नहीं पता तो चलिए मैं आज आपको बताती हूँ। बहुत से लोग बिल्ली को शेर की मौसी कहते हैं। इस कथन की सच्चाई के बारे में तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन इतना निश्चित है कि बिल्ली और शेर की शक्ल एक दूसरे से काफी मिलती जुलती है। शेर, चीता, बाघ, तेंदुआ, बार, पूमा आदि सभी बिल्ली के परिवार के ही सदस्य है। बिल्ली जाति के जानवरों को फेलाइन कहते हैं। इसकी शारीरिक बनावट एक दूसरे से काफी मिलती जुलती है, इसीलिए लोग शायद बिल्ली को शेर की मौसी कहते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में।